अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। तो हम लोग जा रहे हैं ये सोई हुई सूरतों के साथ। आलियान भी स्लीपी हो रहा है और आजान तो सो गए। अच्छा, तो हम लोग जा रहे हैं अभी बहरिया टाउन। मेरी मदर आई हुई है, उनको लेके थोड़ा घुमाने फिराने, क्योंकि जब से वो आई हैं तो कोई प्लान नहीं बन सका बाहर जाने का। कल भी एक खोदगी हो गई थी तो वहाँ गाँव में, तो अम्मी वापस चली गई थी। फिर अम्मी आई हैं रात में, तो आज हमें फाइनली टाइम मिला है कि अम्मी को बाहर लेके जाने का। तो अब हम लोग जा रहे हैं बहरिया टाउन, क्योंकि अम्मी कह रही है मैंने लाहौर का बहरिया टाउन नहीं देखा। मम्मी जी एक दफ़ा भी नहीं देखा हुआ आपने? नहीं, मैं इधर आई हूँ ना। अच्छा, पहले जाओ टाउन रहते थे तो अब नहीं देखा है ना। हम अम्मी को थोड़ा बहुत बहरिया टाउन दिखाएंगे और फिर उसके बाद जो है पैकेजेस का प्लान है, उस पर पैकेजेस जाएंगे इंशाल्लाह। होपफुली तब तक आजान भी उठ जाएगा। आज बहुत ही मज़े का दिन है, बहुत प्लेजेंट वेदर है, फुल सनी डे है। अच्छा लग रहा है, बहुत सूथिंग है ये धूप। काफ़ी दिनों बाद ऐसे प्रॉपर जो है वो सनी डे हुआ है। इतने दिनों से फॉग स्मॉग ये सारा कुछ ही चल रहा था लाहौर में, तो फाइनली आज फुल सनी डे है। हमें जी ये बहरिया टाउन स्टार्ट हो गया। बहरिया टाउन तो काफी देर से स्टार्ट हुआ। मुझे तो ये बहरिया टाउन की एंट्री है, इसका गेट लगता है। तो फिर ये क्यों इन्होंने यहाँ पे क्यों बनाया हुआ है? एंट्रेंस पे क्यों नहीं है? ये एक अलग सा एंट्रेंस एरिया पे तो कुछ भी नहीं है। सिकंदरिया, इस एरिया का नाम है सिकंदरिया। अच्छा, ये सिकंदरिया एरिया है। हाँ, बाहर बोर्ड पे लिखा हुआ है। यहाँ पे उतरना है, वॉक करनी है यहाँ पे। कर लेते हैं, थोड़ी सी करनी है। बड़े मजे की धूप निकली हुई है, वॉक करनी चाहिए वैसे हमें। बेटा पैकेजेस जैसे सब जाते हैं, क्यों? व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन इज दिस? दूसरे पार्क लेके चलते हैं आंटी, वो जो रोज पार्क है जो यास्मीन गार्डन। पहले आईफिल टावर दिखा दे, फिर उसको अंधेरा हो जाता है तो फिर मजा नहीं आता। तो उसके साथ जो प्यारे प्यारे अच्छा अच्छा, अम्मी सलाम देंगी, ये लें अब करें, अब करें सबको सलाम। अम्मी सारी अपनी फ्रेंड्स और फैमिली है, कर ले सलाम। अच्छा, हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम मेरे बच्चों, मेरी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। बहनों की बेटियों। बहनों और बेटियों। आप जितना सिर्फ एक दो ही लोग हैं। अल्लाह मैं खुश रखे भाई इनको। मेरी वो सीन क्या था, वो बातें क्या नहीं अब आ रही। अब बापनू से कर ले, आमना से कर ले, साइमा से कर ले, उमर से कर ले, अनायत से कर ले। इनसे बातें होती हैं। हाँ? कर ले, वो भी कैसे मेरे देखते बच्चे ठीक हो? अनायत, देखो उसका नाम भी बोल, उमर और असर, साइमा, बुशरा, आमना, कैसे हो बेटा, बाकी ठीक हो? सब भी मैंने कहा मेरी साइमा और आमना ने देखना है, वो देखती है रोजाना माशाल्लाह आपका। अम्मी और बाकी वो तो देखती हैं माशाल्लाह, बाकी हाँ, सब भी दूसरे भी देखते हैं देखते जो, हैं। उनको हाँ, भी तो कुछ कहे ना। उनका भी थैंक यू। उनका भी थैंक यू कि वो बर्दाश्त करे। बर्दाश्त करें मुझे। नहीं आपको क्यों, आपसे तो हैप्पी हो रहे हैं, मैं अपना कह रही अपनी फैमिली को। हूँ। आलियान कह रहे कि आईफिल टावर को ना जंक लग गया वो, क्योंकि हम ऑलवेज आए नाइट टाइम पे हैं, कभी नजर ही नहीं आया ब्राउन ब्राउन। आज डे टाइम में आने का वो मौका मिला है इसको, तो इसको इसका कलर नजर आया कि ये तो ब्राउन ब्राउन सा है। इतनी लाइटनिंग होती है रात में तो इसका कलर नजर नहीं आता। तो आलियान को भी ये मेटल नजर आया है ब्राउन कलर में, तो कह रहे मामा आईफिल टावर को तो जंक लग गया हो। नहीं बेटा, ऊपर नहीं जा सकते। अम्मी आपको कैसा लग रहा है आईफिल टावर? बहुत प्यारा लग रहा है। क्या अच्छा लग रहा है इसमें? हाइट कितना लॉन्ग है ये। अच्छी लग रही है और स्केटिंग करते थे, याद है हम यहाँ पे स्केटिंग करते थे, मैंने भी करी। हाँ, रात के टाइम तो बहुत रश होता है, इस टाइम नहीं है। वही मैं कहती कि इतना हजूम नहीं है, ठीक है। वो देखो तो झूले झूले। आलियान आजान सो रहा है, अगर वो उठा हुआ होता तो उसने शोर डाल देना था। झूलों पे चले तो शुक्र है वो सो रहा है सुकून से। चलो आली, लेट्स गो नाउ। आलियान आपने गिर जाना है।
अच्छा जी, तो यहाँ पे अम्मी हमें एक फ़्रॉड की स्टोरी सुना रही थी कि कल सियालकोट जाते हुए जो अम्मी लोगों को कोई कॉल आई थी और वो पैसे सेंड करने के लिए बोल रहा था और इंग्लैंड के नंबर से कॉल थी, तो बस वो सुन रहे थे और साथ में अम्मी को कह रही थी कि अम्मी वो जो आपके साथ एक 2-3 साल पहले हैपेंड हुआ था, इंसिडेंट हुआ था, अम्मी से स्नैच कर ली थी अम्मी की बैंगल्स और रिंग्स वगैरह, तो वो स्टोरी सुना दें। तो बस मेरी अम्मी जान को छोड़ हमें सुनाने दीजिए। जब लगी। बैठूं अम्मी की रास्ते में किसी से खाना लेना, मैं क्या एक दफा होता है, बार बार थोड़ी होता है। क्या वो बताएं? हादसा हो गया बेटा, वो हादसा हो गया, अल्लाह माफ करे। वो हुआ तो तभी पता चला किस तरह के फ्रॉड भी होते हैं। किस हुआ तरह क्या होता था है? अम्मी आपके साथ, पूरा सुनाई शुरू से लेके एंड तक। ना बेटा वो पूरी कहानी सुनाऊं अब मैं? आप पूरी कहानी सुनाए ना, आप कहाँ मैं- जाने के लिए निकली, कहाँ? अच्छा आप नहीं बताइए पहले तो पूरी मैं शुरू से नहीं सुनाई पहले तो story। मेरा दुपट्टा पीको करने मेरे उस दिन मेरे साथ हुआ ही ऐसे। पहले तो मैं दुपट्टा लेने गई ना मार्केट, सुबह वो ना मिला। उसके बाद मैं पीको करने के लिए दिया हुआ था आपने, पीको करने पीको के के लिए लिए दिया दिया हुआ था और मैं जा भी अकेली रही थी उस वक्त। हालांकि मुझे इन्हें छुट्टी नहीं मिल रही थी अन्य लोगों को, तो मैं जा आप अकेली- कहाँ रही थी? मुझे काम था जरूरी है। अम्मी ने बुलाया हुआ था सियालकोट, सब कट्ठे हुए थे सियालकोट में ना, सही। तो मैं भी चली गई। रास्ते फैजाबाद अभी गई हूँ, ट्यूटे में बैठने लगी हूँ तो एक औरत आ गई है, बड़ी पूरी चादर वगैरह ली हुई थी, बड़ी डिसेंट सी औरत थी। तो वो मेरे साथ बैठ गई है। तो मुझे तो दूर दूर तक ये बात का नहीं था ना इल्म कि ये कोई फ्रॉडर है। तो मेरे साथ बड़ी अच्छी बातें करती रही। वो भी मैं मुझे पूछती रही कितने आपके बच्चे हैं, मैं भी बताती रही। फिर साइमा का फोन आया, फिर मैंने कहा हाँ मेरी भी साइमा, उसकी भी साइमा थी। यहाँ पे आप मार खागी, इमोशनल ब्लैकमेल होगी। उसकी बेटी का नाम भी साइमा, साइमा पता था। चल गया। तो मेरी भी नहीं उसने भी कहा था मेरी बेटी का नाम साइमा है। देखो मैं उसके लिए झूठ बोला था ना उसने। उसने उससे पता चल गया था ना कि आप कितनी अटैच्ड है अपनी बड़ी बेटी से, तो मैं उसका नाम लेके तो इनको जो है ना जूते लेने जा अपने रही साथ हूँ मैं, में उसके रखती हूँ जूते जरा। लेके आई हूँ, पता नहीं इसको पसंद आते हैं या नहीं आते। बातें करते फिर उसने अपने भाई की बता दी, मेरा बड़ा भाई है उसकी डेथ हो गया है, मैं इधर हॉस्पिटल कहीं आई हुई थी और ये देखो मेरे उसने बताई है, टैबलेट भी दिखाई। ये बंदा एक खाए ना बंदा मर जाता है, और मैंने तो इतनी खाई है। मुझे ना बातें करती रही, बड़ी अच्छी बातें करती रही। मैं मॉडल टाउन की हुई है, मैं क्या अच्छा एरिया है सियालकोट का। फिर वो उतरी है जेलम उतरी है, तो गर्मी बहुत थी ना, तो वो ले आई है शेजान। और उसने मैं भी लेके आई थी, मैं ये नहीं कि नहीं लेके थी, लेकिन मैं शेजान नहीं लेके आई थी। मुझे कहती कि आप पानी पी लो ना, मैंने कहा नहीं मैंने नहीं पानी पीना, मुझे प्यास ही नहीं है। खैर मैंने तो पानी भी नहीं पिया, पता नहीं अल्लाह ही जाने उसने क्या मेरे साथ किया और क्या नहीं किया। और मुझे यूं ही पता चला उसने जब आगे उसने बोतल में कुछ डाल दिया होगा ना। बेटा पता नहीं, अल्लाह जाने। मैंने पानी का नाम, मेरे दिल में ये नहीं था कि ये कोई फ्रॉडर है या क्या है। अच्छा उसके बाद उसने ना मुझे अभी तक मुझे वो बात याद है कि उसने मुझे ना यूं करके ना यूं मेरे खड़े यूं करके उतारे हैं और अंगूठियां उतारी हैं। वो बेहोश थी, मैंने उस दिन भी किसी की बात सुनी थी। वही ना, आप इतनी एनर्जी नहीं होगी कि आप कोई रिएक्ट कर सके उस पे। उसने जो आपको चीज दे दी ना, उससे आप इतनी वो हो नहीं, गई। आजकल कहते हैं कि कोई यूं भी संगा लेते हैं या कोई साथ यूं कपड़ा लगा देते हैं, क्लोरोफॉर्म सुंगा देते कोई ऐसा ही किया था। भी उससे मुझे कोई होश नहीं रही। फिर जब गए हैं ना उधर सियालकोट उतरे हैं, तो भाभी लेने आई हुई थी और उसामा लेने आया हुआ था। जब वो उतरे हैं तो मैंने यूं के बेहोशी में कहा है कि मेरे कड़े, यूं मैंने कहा है, तो वो तो फिर उन्हें पता चल गया कि ये तो वो तो वैसे भी रास्ते में फोन आ रहा था ना मेरे फोन पे, तो इर्द गिर्द के लोगों ने बताया कि वो जो आपके घर मेहमान आ रही है तो वो ना इस तरह बीमार हो गई है, उसे होश कोई नहीं है। मेरे ख्याल रास्ते में बता दिया था। हाँ, तो फिर जब वो उतरी है तो वो कहते हैं कि यूं रक्षा यूं लेके कहीं भाग गई। इर्द गिर्द के लोगों ने बताया, मुझे तो कोई होश नहीं, 3-4 दिन मुझे तो कोई होश नहीं रही। फिर बेटे क्या होना था, हनी ने बड़ा कहा कि मैं कुछ करता हूँ, फिर आया भी, मैं क्या ना किसी की ना पकड़ पहुंच गए थे, गांव तक पहुंच गए थे। उसने कड़े भी ले लिया, अम्मी की अंगूठियां भी ले ली। अम्मी कह रही है नहीं मैंने कहा किसी को ना कुछ नहीं करना। नहीं बेटा क्या पता, वो मिल नहीं थी, वो किसी और जो इर्द गिर्द बैठे हुए थे। कोई लगे भी नहीं था कि ये कोई वो है, ऐसी कोई औरत होगी, फ्रॉड होगा। उसके घर तक पहुंचे थे जहाँ वो हनी ने पता नहीं क्या। तो गाइस फिर आप लोग सुन लें कि जब भी ट्रैवल करें तो केयरफुल रहें। अल्लाह माफ करे। तो जब बंदे के साथ हो ना पता, फिर ही चलते हैं। कितने साल हो गए इस बात को, तो आप अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला बुरे वक्त से बचाए भाई। तो जी जिन लोगों ने बहरिया टाउन की वाली मॉस्क नहीं देखी हुई, उन सब के लिए भी मैं ये वीडियो बना रही हूँ। आप लोग भी देख लें, ये मॉस्क है और बहुत ही नाइसली जो है ये कंस्ट्रक्ट हुई हुई है। तो जी
ये मॉस्क की लाइट्स ऑन हो गई हैं। ये बहरिया टाउन की मॉस्क है। ओके तो ये फिर हम लोग आ गए थे लेक सिटी मॉल अल्फतेह फॉर सम ग्रॉसरी, क्योंकि घर से कॉल आ गई थी कि कुछ गेस्ट आ रहे थे। तो बस फिर उन गेस्ट से हमें जल्दी पहले पहुंचना था, तो उस वजह से फिर हम लोग इधर आ गए करीबी। और यहाँ से बस कुछ ग्रॉसरी करेंगे और उसके बाद, क्योंकि हमें काफ़ी टाइम हो गया था बाहर निकले हुए और फिर वॉक वगैरह भी हुई थी, तो सबको काफ़ी भूख लग रही थी। तो बस फिर बच्चे तो कह रहे थे हम लोगों ने पिज़्ज़ा खाना है, और अम्मी के क्या शुगर लेवल लो हो गया था। अम्मी ने यहीं से अल्फतेह से एक बिस्किट खा लिया था और अम्मी कहती उन्हें बाहर का कुछ नहीं खाना, घर में खाना बना वही खाऊंगी। तो लेकिन बच्चे क्योंकि सुबह से बाहर थे, तो बस बच्चों को कुछ खिलाने के लिए अब हम लोग लेके जा रहे हैं। यहाँ से हर कहीं से तंदूरी चाय अवेलेबल है। पिंक टी मैं पीना चाह रही थी, पिंक टी कहीं पे भी नहीं है। तो बारबेक्यू यहाँ पे रेडी हो रहा है लाइव। आज़ान, व्हाट डू यू वांट टू ईट, पिज़्ज़ा और बारबेक्यू? पिज़्ज़ा। ओके, डू यू वांट टू ईट पिज़्ज़ा? Are you sure? Okay, then you get pizza and I'll get a cup of tea. मुझे ना भूख लगी थी। अम्मी को भूख भी लगी हुई है, लेकिन अम्मी जो है बाहर का खाती भी नहीं, तेरी खाना भी घर जाके खाना है। तो फिर पिज़्ज़ा ही इज़ द ओनली ऑप्शन फॉर किड्स। पिज़्ज़ा बच्चे खाएंगे तो साथ चले हम भी ज्वाइन कर लेंगे। घर खाना बना हुआ था। 5 4 3 9 10 पूरे लाख। बहुत सारे लोग अगर हैंड इकट्ठे करेंगे ना और फिर उनकी फिंगर्स काउंट करेंगे तो फिर लाख बन जाएंगे। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। आजकल अम्मी लोगों को खांसी बहुत लग रही है, ड्राई कफ जो होती है उसका क्या इलाज है? तो वो टोटका है कि थोड़ा सा ना प्याज, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा छोटा सा, मतलब एक छोटा प्याज ले लें और साथ ले लो पुदीना। अच्छा, और पुदीना कितना? थोड़ा सा पुदीना डालो, थोड़ा सा प्याज थोड़ा सा पुदीना। हाँ, डालो, वाह क्या उबालो, हिसाब है। अच्छा, उसको उबाल उबालो, लें। वो चम्मच ऊपर ही रख देना दम पे वैसे। ओके, तो 5 मिनट बाद चूल्हा बंद कर, जब उबाला आता है उसके बाद हम किसी आँच कर लें। ठीक उसके है। बाद उसको ठंडा करके थोड़ा सा दरमियाना सा करके वो बच्चे को दे दो। ये बच्चे के लिए है। अच्छा, तो कफ वगैरह सब खत्म हो जाएगी? हाँ, खांसी खत्म हो गई। ये मेरे बच्चों को इसीलिए कफ नहीं होती। मैं अनारदाना भी। हाँ, अनारदाना भी थोड़ा सा। थोड़ा सा अनारदाना, प्याज और पुदीना। ओके, तो आप लोग ये टोटका करें अपने बच्चों के लिए। मैं तो बच्चों पे ये टोटके शोटके करती रहती हूँ। तो जी हमें केक पीस दिया इन्होंने, क्योंकि ये जो है ऑस्ट्रेलिया से आया है। हम सबने बड़े मज़े से खाया, सबके वाह यम। जैसे पता चला कि नहीं इसका वीज़ा नहीं लगा हुआ, ये पाकिस्तानी है। मुझे पता चला कि ये जो है केक पाकिस्तानी है, तो सबने एक दूसरे को देना शुरू कर दिया कि ये आप ही खा लें। तो ये वीडियो रही है पाकिस्तान की। ठीक है, मिल जाएंगे। हाँ, मिल जाएंगे। थैंक यू तो बोल दें। खुदा का वास्ता है, ये अपने बेटे को खुदा के वास्ते उर्दू तो सिखा दो। सही बोला, आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है, जल्दी से आ जाए। ठीक है। तो जी मेरे इस तरह से खाने से ये प्रूफ होता है कि पेसी चाहे देसी हो चाहे वलायती, हु केयर्स की फ़र्क पैंदा, बस खाने वाली शय होए और टेस्टफुल होए। तो जी हम लोग जाएंगे अब घर वापस। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई व्लॉग्स एंड प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक माई व्लॉग्स। बाय बाय, अंटिल द नेक्स्ट व्लॉग।